एक दफा का जिक्र है कि एक गरीब किसान को अपने खेत में एक सुनहरी परंदा मिला। परंदे ने कहा कि अगर वो उसे आजाद कर दे तो वो 3 ख्वाहिशें पूरी करेगा। किसान ने परंदे को आजाद कर दिया और परंदा एक सुनहरी पर काट कर छोड़ गया। किसान ने पहली ख्वाहिश में दौलत, दूसरी में सेहत और तीसरी में खुशी की दुआ की। उसके बाद उसकी जिंदगी बदल गई। उसके पास दौलत आई, वो तंदुरुस्त हो गया और खुश रहने लगा। लेकिन फिर उसके दिल में लालच आ गया और उसने मजीद ताकत और दौलत की ख्वाहिश की। सुनहरी परंदा वापस आया और उसने किसान से सारी बरकत वापस ले लें। किसान दोबारा गर्बत और गम में डूब गया। इस कहानी से यह सबक मिलता है कि लालच इंसान को तबाह कर देता है।